हे गाइस, आज हम लोग फिर से आ गए नए चैलेंज के साथ। और आज हमारे पास है ये रूबिक क्यूब, और देखते हैं इसको 10 सेकंड्स के अंदर एक फेस को जो बना लेगा वो हमारा चैलेंज का विनर होगा। चलो 1 2 3 गो। बहुत बढ़िया। एक कलर एक साइड आना चाहिए। बहुत बढ़िया कर रहे हैं चैलेंज। बहुत बढ़िया। गुड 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 गुड। टाइम ऑलमोस्ट अप हो गया है, एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है आपको। ऑलमोस्ट हो सकता है, थोड़ा कोशिश करने से आपको बहुत एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है। कोशिश करिए, हो जाएगा। गिव अप कर दिए। चलिए, गुड गुड गुड। चलो 1 2 3 गो। 10 सेकंड्स चैलेंज है, जल्दी बनाना है। एक फेस बनाना है बेटा। एक साइड पूरा एक कलर होना चाहिए। 9 ब्लॉक सेम कलर के होने चाहिए, कोई भी एक कलर बनाओ। टाइम अप हो गया है आपका, फिर भी एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है, नहीं हो पाया। चलो कोई बात नहीं। चलो 1 2 3 गो। 10 सेकंड चैलेंज, 10 सेकंड्स में बनाना है। जल्दी जल्दी जल्दी। टाइम से ज्यादा एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है आपको। टाइम अप। नहीं हो पाया। चलो कोई बात नहीं। चलो अब आपकी बारी। 1 2 3 गो। 10 सेकंड चैलेंज। एक फेस में एक कलर होना चाहिए। जल्दी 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 जल्दी। टाइम आपका ओवर हो गया है, फिर भी एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है। नहीं हो पाया। टाइम अप। 1 2 3 गो। 10 सेकंड चैलेंज है, एक कलर होना चाहिए सब एक साइड में। टाइम अप। नहीं हो पाया। गो। 10 सेकंड चैलेंज, अब आप कर पाते हो कि नहीं देखते हैं। बहुत बढ़िया कर रहे हो। बहुत बढ़िया। एक कलर होना चाहिए एक साइड पूरा। टाइम अप। टाइम से बहुत ज्यादा टाइम मिल गया आपको एक्स्ट्रा, फिर भी नहीं हो पाया। चलो कोई बात नहीं। 1 2 3 गो। एक कलर आना चाहिए एक साइड। वेरी गुड। बहुत बढ़िया। गुड गुड गुड। टाइम आपको एक्स्ट्रा मिल गया बहुत। टाइम अप। चलो कोई बात नहीं। 1 2 3 गो। रोबिक क्यूब सॉल्व करो। बहुत बढ़िया। गुड गुड गुड। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। बहुत अच्छा कर रहे हो बेटा। एक सरफेस पे एक साइड पे पूरा एक कलर होना चाहिए, कोई भी कलर। टाइम खत्म हो गया है आपका, एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है, जल्दी जमाओ। बहुत टाइम मिल गया, जल्दी जमाओ। टाइम अप। 1 2 3 गो। बहुत बढ़िया। चलो रोबिक क्यूब चैलेंज, 10 सेकंड चैलेंज है। एक कलर एक साइड करो। बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया। गुड गुड गुड। बढ़िया बढ़िया बढ़िया। बहुत बढ़िया कर रहे हो, बहुत बढ़िया कर रहे हो। टाइम अप हो गया है आपका, जल्दी करो। टाइम अप। चलो कोई बात नहीं। 1 2 3 गो।
बहुत बढ़िया, एक साइड एक कलर होना चाहिए। गुड गुड गुड, सही जमा रहे हो। टाइम अप हो गया है आपका, एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है, जल्दी करो। बहुत बढ़िया। गुड गुड गुड। टाइम अप। 1 2 3 गो। बहुत बढ़िया, एक साइड एक कलर जमाना है। एक कलर जमाओ एक साइड, एक कलर जमाओ एक साइड। सारे सेम कलर होने चाहिए एक फेस में। इस क्यूब के एक फेस में एक ही कलर होना चाहिए सारे। टाइम बहुत ज्यादा हो गया है आपका, नहीं हो पाएगा, गिव अप कर दिए। चलो गो। जमाओ जमाओ जमाओ। बहुत बढ़िया कर रहे हो, गुड गुड गुड। टाइम अप। चलो गुड गुड गुड। 1 2 3 गो। बहुत बढ़िया, गुड गुड गुड। अच्छा जमा रहे हो, अच्छा जमा रहे हो, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। बहुत बढ़िया। टाइम अप हो गया है आपका, एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है, जल्दी जमाओ। टाइम अप। चलो कोई बात नहीं, गुड गुड गुड। गो। टाइम अप। चलो कोई बात नहीं। कौन सा कलर बताओ? सफेद। गो। बढ़िया बेटा, बढ़िया, सही जमा रहा है, बहुत बढ़िया। टाइम अप हो गया है वैसे, जल्दी जमाना है। अच्छा कर रहे हो, एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है आपको। बहुत बढ़िया, गुड गुड गुड। बहुत बढ़िया। टाइम अप हो गया है, पर फिर भी आपको एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है। टाइम अप। गुड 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 गुड।